हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मेघस्पर्श आर्ट एंड क्राफ्ट्स। आज हम बनाने जा रहे हैं कैंडल होल्डर डेकोर, या आप इसे कैंडल लैम्प शेड भी कह सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। हमें चाहिए कार्ड पेपर डार्क कलर का, ब्लू या ब्लैक कोई भी आप ले सकते हैं। कार्ड पेपर क्यों? क्योंकि हमें इस पे जो कटिंग करना है पेपर कटर से, तो इसके लिए हमें वो थिक पेपर चाहिए। इसके लिए कार्ड पेपर आप यूज कीजिए, सीजर्स, पेपर कटर और ग्लू। तो सबसे पहले हमें कार्ड पेपर लेकर उसे चार हिस्सों में काटना है। ये एक हिस्सा 6 इंच बाय 4 इंच का होगा। अब जैसे कि आप देख रहे हैं, हमें इस पे पंखुड़ियों का डिजाइन ड्रॉ करना है, छोटी छोटी पंखुड़ियां। हम सेंटर से स्टार्ट करेंगे। सेंटर में 8 पंखुड़ियां बना ली है मैंने। उसके आगे आगे दो पंखुड़ियों के बीच एक पंखुड़िया, ऐसे एंड तक हमें करते जाना है। पूरा पेपर आप कवर कर लीजिए पंखुड़ियों से, ताकि जब ये दिखे एक बड़ा सा फूल शेप ये दिखेगा। अब हमें पेपर कटर की मदद से बहुत आराम से ये पंखुड़ियों का शेप काट लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने चारों पेपर्स में ये शेप ड्रॉ करके पेपर कटर से काट लिया है और ये बहुत ही सुंदर से फूल दिख रहे हैं। अब ये चारों हिस्सों को हमें जोड़ना होगा, तो जोड़ने के लिए हर एक हिस्से को साइड से एक आधा सेंटीमीटर का फोल्ड आप डाल दीजिए और ये चारों फोल्ड एक दूसरे के साथ ग्लू से चिपका लीजिए। आप जैसे अब इमेज में देख रहे हैं, मैंने ये चारों हिस्से एक दूसरे के साथ चिपका लिए हैं और आखिर में सारे हिस्से चिपका लेने के बाद ये इस तरह से दिख रहा है। ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। अभी हम देखते हैं इसे इसमें के अंदर कैंडल जलाने के बाद ये कैसे दिखता है। अब मैंने सेंटर में एक छोटी सी कैंडल जला ली है और उसके अराउंड ये शेप को रख दिया है। ये वाकई बहुत खूबसूरत दिख रहा है, एग्जैक्ट लैम्प शेड जैसे दिख रहा है। पंखुड़ियों में से लाइट बहुत अच्छे से बाहर निकल रही है और आप पीछे दीवार पे भी देख सकते हो, उसकी छाया बहुत खूबसूरत दिख रही है। ये एक पिक्चर मैंने ऊपर की तरफ से लिया हुआ है, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। आप भी जरूर बनाइए और बताइए कैसे लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक और शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। ऐसी नई नई चीजें बनाते रहिए और